क्या आप भी बुखार की चपेट में हैं या नज़ला खांसी आपको सता रहा है? देखिए JN1 एक कोविड का वेरिएंट है। ये जैसे पोलिया करके वेरिएंट आया था, उसका ये सब वेरिएंट फर्दर म्यूटेट होके आया है। जो स्कूल जाने वाले बच्चे हैं वो बहुत जल्दी इन्फेक्टेड हुए। जो शुरुआत हुई वो बच्चों में खासकर पेट दर्द से हुई, वॉमिटिंग सेंसेशन। यदि आप मुझसे पूछे कोविड और इन्फ्लुएंजा में क्या अंतर है, सिम्टम वाइज कोई अंतर नहीं कर सकता। दोनों में ही बुखार हो सकता है, खांसी जुकाम हो सकती है। कौन से वो सिम्टम्स हमारे शरीर में आए जब हमें वाकई में डरने की ज़रूरत है या हमें तुरंत डॉक्टर से संपर्क करने की ज़रूरत है, जब हम ये माने कि अब हम रिस्क फैक्टर पर हैं।